श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। यदि आपके बच्चे को भी बार बार सर्दी खांसी या निमोनिया होता है या आपके बच्चे को भी बार बार हॉस्पिटल लेकर जाना पड़ता है तो आपको यह उपाय अवश्य करना चाहिए। इस उपाय को पंडित प्रदीप जी मिश्रा ने अपनी कथा में बताया था। तो इस उपाय को करने के लिए आपको 5 पीपल के पत्ते लेना है और देसी घी लेना है। आपको उन 5 पीपल के पत्तों के ऊपर हनुमान जी के तीसरे भाई घृतिमान का नाम लेना है और उन 5 पत्तों के ऊपर आपको वह देसी घी लगा देना है और उन पत्तों को बच्चे के सीने के ऊपर रख कर कपड़े से बांध देना है। आपके बच्चों को कभी भी निमोनिया या सर्दी खांसी नहीं होगी।